हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। आज हम ग्रीन लिंकटस सिरप के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि ग्रीन लिंकटस सिरप एक ब्रांडेड सिरप है जो मुख्य रूप से खांसी, सर्दी, जुकाम, नाक बहना, फ्लू एवं एलर्जी जैसी समस्याओं में प्रयोग की जाती है। ग्रीन लिंकटस सिरप 4 दवाओं के संयोजन के साथ आता है जो खांसी से राहत दिलाने में मदद करता है। अमोनिया क्लोराइड है जो बलगम की चिपचिपाहट को कम करते हैं और वायु मार्ग से इसे हटाने में मदद करते हैं। ग्रीन लिंकटस जो बीएम सिरप का उपयोग अस्थमा, फेफड़ों, गले और वायु मार्ग में संक्रमण या सूजन से जुड़ी गीली खांसी का प्रबंधन करने के लिए किया जाता है। ग्रीन लिंकटस सिरप गर्भावस्था के दौरान सुरक्षित नहीं है। यह गर्भवती महिलाओं को बिना डॉक्टरों के सलाह से नहीं देना चाहिए, क्योंकि गर्भवती महिलाओं के लिए यह दिक्कत कर सकता है। एक आम व्यक्ति इसको उपयोग में ले सकता है, जो कि इसको लेने का खुराक भी एक सीमित है। ग्रीन लिंकटस सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह नाक, श्वास नली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है, जिससे कफ आसानी से बाहर निकल सके। यह नाक बहने, आंखों से पानी निकलने और गले में जलन की समस्या जैसी बहुत सारी रोगों से बचाता है और हमें राहत देता है। इस दवा को लेने से पहले डॉक्टर को अपने दिल और किडनी की स्थिति के बारे में ज़रूर बताएं। अगर आपको पेट में अल्सर जैसी समस्या है, यदि आपको इस दवा का उपयोग करने के 7 दिन के बाद भी आपको कोई सुधार या आराम नहीं मिल रहा है, तो आपको डॉक्टर से तुरंत सलाह लेना चाहिए, क्योंकि ग्रीन लिंकटस सिरप एक ब्रांडेड सिरप है जो कि एक बहुत ही अच्छी कंपनी है। इसलिए आप डॉक्टर से सलाह लेकर, जब आपको यह काम नहीं कर रहा है तो इसके बारे में ज़रूर उनसे सलाह लेना चाहिए। जो कि दोस्तों ये इसका डोज 10 ml होता है, जो आम व्यक्ति इसे 1 ढक्कन सुबह और 1 ढक्कन शाम अपने खांसी में और कफ जैसी खांसी में इसे उपयोग कर सकता है। यह डॉक्टरों के द्वारा बहुत ही अच्छी दवा लिखी जाती है, जो कि मार्केट में आपको एक सस्ते रूप में 125 रुपए तक आपको मिल जाएगी और आप इसे आसानी से ले सकते हैं और किसी भी मेडिकल स्टोर पर जाके इसको आप ले सकते हैं। हमारी इस छोटी सी वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।